करेंगे पतंजलि ब्रोंकोम के बारे में। यह किन बीमारियों में फ़ायदा करता है? जैसे सर्दी, खांसी, कोल्ड, कफ जैसी समस्याओं में भी ब्रोंकोम फ़ायदा करता है। ब्रोंकाइटिस श्वास नलों में होने वाली सूजनकारी बीमारी है। श्वासनली से फेफड़ों में वायु ले जाने वाली नलियों में श्वसन आते हैं। ब्रोंकाइटिस, जो कि विषाणु जनित रोग, फ्लू या सर्दी जुकाम के होने के बाद विकसित होती है। इसके लक्षणों में बलगम के साथ सीने में बेचैनी या बलगम जमना और कभी-कभी सांस लेने में तकलीफ होती है। ब्रोंकाइटिस की वजह से गले में खराश, थकान, रहना, बुखार, शरीर में दर्द, उल्टी जैसी समस्याएं होती है। इन समस्याओं में पतंजलि ब्रोंकोम टैबलेट फ़ायदा करता है। अब बात करते हैं पतंजलि ब्रोंकोम टैबलेट के इंग्रेडिएंट के बारे में। लौंग, तुलसी, दालचीनी, कालावास, सफ़ेदवास, तेजपत्ता, मुलेठी, छोटी कटेरी, धतूरा जैसी जड़ी बूटियाँ डाली गई है और इसे एडवांस बनाने के लिए इसमें भस्मों का भी इस्तेमाल हुआ है। अबरक भस्म, मुक्ताशुक्ति भस्म, गोदंती भस्म, कप्रक भस्म जैसी औषधियाँ डाली गई हैं। भोजन के आधे घंटे बाद 2-2 टैबलेट हल्के गुनगुने पानी के साथ लें और लेने से पहले अपने चिकित्सक से अवश्य परामर्श करें और चिकित्सक के सलाह से ही लें। बात करें प्राइस की, 250 रुपीज़ 16 टैबलेट की।